अरे चूचू, तुमने क्या खाया? तुम्हें खांसी क्यों आ रही है? नहीं मामा, मैंने कुछ नहीं खाया। ठीक है, कोई बात नहीं, जाओ अदरक का काढ़ा पी लो और खांसी चली जाएगी। चूचू, तुम ये क्या खा रही हो? मामा तुम घबराओ मत, मैंने काढ़ा बना लिया है। मैंने इसमें चीनी, तेजपत्ता और अदरक चाय पत्ती भी डाल दिया है। अब मेरी खांसी चुटकियों में चली जाएगी।